क्या आपने कभी ऐसा कीबोर्ड देखा है जो कि पूरी तरह से कस्टमाइज है? जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए। इस कीबोर्ड को हम अपने तरह से बदलेंगे। दोस्तों, हाल ही में आपके इस चैनल पे 1K सब्सक्राइबर फैमिली पूरा हुआ है। ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहना और इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। ऐसे ही मैं मजेदार वीडियो लाते रहता हूँ। तो आज हम करेंगे इस एरो की को पेंट। पहले व्हाइट कलर से बेस लेयर देंगे, उसके बाद हम एरो ड्रॉ करेंगे। रेड कलर को लेंगे एरो ड्रॉइंग करने के लिए और धीरे धीरे एरो ड्रॉ करेंगे। दोस्तों, आने वाले समय में कस्टम कीबोर्ड का एक सीरीज आएगा। कैसा लग रहा है बता के जाना है। और ये रहा आपके सामने फाइनल रिजल्ट। अरे लगता है आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, कर लो भाई।